एक पेड़ पर एक समझदार तोता रहता था। नीचे एक चालाक बिल्ली रहती थी जो रोज तोते को पकड़ने की कोशिश करती। एक दिन बिल्ली बोली, तोते भाई नीचे आओ, मैं दोस्ती करना चाहती हूँ। तोता मुस्कुराया और बोला, दोस्ती मीठी बातों से नहीं, अच्छे इरादों से होती है। अचानक शिकारी कुत्ता आ गया। बिल्ली डर गई और भाग नहीं पाई। तोते ने जोर से शोर मचाया, लोग आ गए और बिल्ली बच गई। बिल्ली शर्मिंदा होकर बोली, आज समझ आया, चालाकी नहीं समझदारी काम आती है। सीख, समझदारी और दया से हर मुश्किल टल सकती है।